फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल ब्यूटी ऑफ नेचर ब्लॉग में। मैं हूं शगुन और फ्रेंड्स, आज हम आए हैं हुंड्रू फॉल। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जिट है। तो फ्रेंड्स चलिए हम भी चलते हैं हुंड्रू फॉल और साथ साथ आपको भी लेके चलते हैं। फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना सुंदर नज़ारा है यहाँ पर। और फ्रेंड्स, अभी भी हमें हुंड्रू फॉल जाने के लिए 7 किलोमीटर है। तो फ्रेंड्स, अब हम लोग आपको 7 किलोमीटर तय करने के बाद मिलते हैं। और फ्रेंड्स, आप देखिए यहाँ पे कितना सुंदर सुंदर पेड़ है, कितना लंबा लंबा पेड़ है, कितना सुंदर लग रहा है ना देखने में। वाह। और फ्रेंड्स, अब हम लोग मिलते हैं आपको 7 किलोमीटर तय करने के बाद। तो देखिए फ्रेंड्स, हम हुंड्रू फॉल फाइनली पहुंच गए हैं। और फ्रेंड्स देखिए, हमें हमारा हुंड्रू फॉल स्वागत कर रहा है। और फ्रेंड्स, आपका भी स्वागत है हुंड्रू फॉल में। और देखिए यहाँ जैसे कि लिखा हुआ है मुख्य द्वार के ऊपर, हुंड्रू फॉल, हुंड्रू जलप्रपात में आपका स्वागत है। वेलकम टू हुंड्रू फॉल। तो फ्रेंड्स चलिए हुंड्रू फॉल के अंदर चलते हैं और आपको भी लेके चलते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए फॉल जाने का रास्ता, यहाँ से सीढ़ी स्टार्ट है। तो चलिए चलते हैं नीचे। लोग 200 स्टेयर्स कंप्लीट कर लिए, अभी 300 स्टेयर्स बाकी है।
फ्रेंड आज हमारे में हुंड्रू फॉल, और ये जो हुंड्रू फॉल का नदी है, जो फॉल है, वो फॉल का जो पानी है वो भी स्वर्णरेखा नदी का ही पानी है। का सहारा लेना पड़ा। वैसे तो मैं नहीं लेती, पर फ्रेंड्स पापा ने खरीदा तो फिर मैं ले ली। तो फ्रेंड्स वहाँ छोटे छोटे बच्चे थे, इसलिए पापा ने सोचा कि ले लेते हैं, तो पापा ने लिया तो फिर मैं ले ली। फ्रेंड्स हमने दो लिया है, एक मम्मी के पास ये रखा। तो फ्रेंड्स चलिए चलते हैं ऊपर। और फ्रेंड्स पता है ऊपर जाके हम झूला झूलेंगे, इसलिए फ्रेंड्स हम सोचते हैं कितना जल्दी हम ऊपर जाए और झूला झूलें।
और फ्रेंड्स, अगर आप आएंगे कभी हुंड्रू फॉल तो आप ये सब चीज़ों को खरीद सकते हैं। देख रहे हो, जब आप इसको अपने घर पे हैंग करोगे तो ये कितना सुंदर लगे। तो फ्रेंड्स, हम ये ले रहे हैं, ये एक 50 रुपीज़ का है। फ्रेंड्स, मजा आ रहा है, जल्दी चलिए। फ्रेंड्स, हम लोग घूमते घूमते थक गए हैं, इसलिए हम लोग झूला के तरफ आए हैं और हम लोग यहाँ झूलेंगे। तो चलिए चलते हैं, चलिए हम लोग भी झूलते हैं। चलिए आगे चलिए हमारे साथ। आप देख सकते हो हम हमारी गाड़ी के पास आ गए हैं और फ्रेंड्स अब हम जा रहे हैं अपने घर वापस। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताओ। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर देना हमारे चैनल को। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं आपको अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट ब्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।